अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? सब खैरियत से? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हॉलीडे है तो हमारा प्लान है पिकनिक का और बारबेक्यू करना है। तो उसके लिए हम लेने आए हैं मटन। ये 5 केजी मटन लेना है और उसके लिए क्या क्या लेना है वो भी चलिए नोट करें। 7 से 8 आपने ऑनियन लेने हैं और उसको चॉप कर लेना है। पेस्ट नहीं बनाना, चॉप कर लेना है इस तरह से। और 18 से 20 आपने लहसुन के जवे लेने हैं इस तरह से और इनको भी हम चॉप करेंगे। 20 से 25 हमने ग्रीन चिली लिए, इसे भी हम चॉप करेंगे, पेस्ट नहीं बनाना। और ये हमने मटन ले लिया है और ये ऑस्ट्रेलियन मटन है। आप लोग ज़रूर ट्राई करें, ऑस्ट्रेलियन मटन में बारबेक्यू करें तो फिर आपको पता चलेगा कि इसका कितना टेस्ट है, कितने मज़े के बनते हैं, बहुत ज़बरदस्त बनते हैं। हमने कुछ इस तरह से काटा हुआ है। अगर आपने 2 केजी का लेना है, 2 केजी के लिए आप 4 ऑनियन ले सकते हैं और स्पाइस आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। ये हम अब मिक्स कर लेते हैं। चॉप हुआ ऑनियन लिया और ये मैंने लहसुन और ग्रीन चिली भी अपने चॉप कर लिए। पेस्ट नहीं बनाना, पेस्ट के साथ अलग टेस्ट आता है, इसका बिल्कुल डिफरेंट होता है। तो इस तरह चॉप कर लेना है। और अभी साथ में हमने इसमें डालना है हस्बी ज़रूरत, आप नमक ले सकते हैं। थोड़ा सा मिक्स करें। मेरे जेठ मेरे साथ मदद कर रहे हैं। नमक ले लिया है, अब इसमें हस्बी ज़रूरत आप नमक ले सकते हैं। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करें ऑस्ट्रेलियन मीट में, बहुत ज़बरदस्त बारबेक्यू बन जाता है और बहुत जल्दी। और अब हमने इसमें आधा कप ऑयल डाल देना है। अगर आपका 2 केजी मीट है, 1 केजी के हिसाब से आप 1/4 कप डाल सकते हैं। 2 केजी में आप थोड़ा सा उससे ज़्यादा ले सकते हैं ऑयल। हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और फिर हमने इसमें 3 टेबल स्पून वो लेना है, काली मिर्च लेनी है, वो भी क्रश की हुई। उसका भी काली मिर्च पाउडर नहीं डालना है, वो भी क्रश करके डालना है हमने। ये 3 टेबल स्पून है। और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें 2 घंटे के लिए इसको रख देना है। उसके बाद ही हम लोग इसके सीखे बनाएंगे और फिर हम सर्व करेंगे। ये देखिए हमने सीखे बना लिए और हम अपनी जगह आ चुके हैं। हम लोग रमला आए हैं, दुबई में जो रमला है वहाँ आए हुए हैं। ये स्टार्ट कर चुके हैं, आप देख सकते हैं। अभी बहुत मज़े के बने थे, बहुत ज़बरदस्त। ये मैं आपके लिए वीडियो अभी बना रही हूँ दिखाने के लिए दोबारा से कि आप लोग देखिए। ये देखिए कितने ज़बरदस्त कलर आ चुका है और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी थे। आप लोग ज़रूर ट्राई करें और मुझे फिर बताइएगा कि कैसे बने थे। यकीनन आप लोगों को पसंद आएंगे। अगर आप लोगों को स्पाइस ज़्यादा चाहिए पसंद है, कुछ लोगों को ज़्यादा पसंद होते हैं तो वो मसाले ऐड कर लेते हैं, जिस वजह से बिल्कुल मटन का जो है टेस्ट चेंज हो जाता है। तो आप ग्रीन चिल्ली ज़्यादा कर दें और ये काली मिर्च ज़्यादा कर दें। लेकिन ये इसी तरह से कर लें, यही जो मैंने बताया आप इसी तरह से सारा कुछ ऐड कर लें, आप लोग को बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। और ये बहुत जल्दी बन जाता है, ऑस्ट्रेलियन मीट तो बहुत जल्दी बन जाता है। जब तक आप सलाद और चटनी सर्व करेंगे ये आपके बन चुके होंगे, इतनी जल्दी बन जाता है। चलिए फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना और औरों का बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।